मैनेजर तो इधर ही आ रहा है। छुपा छुपा ये खाना। मैं इसका ध्यान भटकाता हूँ। वाह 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 वाह, तुम यहाँ खुद खाना ठूसने में लगे हुए हो। मेरा होटल वहाँ अकेला पड़ा हुआ है। वो क्या है कि मालिक बहुत जोरों की भूख लगी हुई थी। देखिए हम बेचारे तो सलाद के साथ गुजारा कर रहे थे। नहीं, सलाद के साथ क्यों खा रहे हो? मैं तुम्हारे लिए बकरा ज़िबा करवाता हूँ ना। चलो, हर वक्त खाने में लगे रहते हो। चलो किचन में चलो। मैनेजर साहब, ये क्यों चला रहा है? चल चल चल। क्या हुआ? सिलेंडर लीक हो रहा है। आवाज तो आ रही है। सिलेंडर तो वाकई लीक हो रहा है। जल्दी हटो, बंद करें इसे। मैंने मैनेजर का ध्यान सिलेंडर की तरफ भटका दिया है। जब तक वो सिलेंडर चेक करते हैं हम बैठ के खाना खा लेते हैं। अरे यार, तुझे तो पता है ये मैनेजर कितना लीचड़ इंसान है। हमें खाना सुकून से नहीं खाने देगा। अभी ये फिर पीछे आ जाएगा। फिर क्या करना चाहिए? खाना मैंने सेफ जगह पे लटका दिया है। अभी चल के किचन में काम करते हैं। जब मैनेजर नमाज पे जाएगा हम पीछे से आके खाना खा हाँ, लेंगे। ये सही कह रहा है तू। चलो फिर। अब तो बंद हो गई ये आवाज। ये चल क्या रहा है आज? चले घोंचू, ठीक हो गया। अब सिलेंडर काम कर अपना। वहाँ से अब उठ के आ रहे हो तुम? जी मैनेजर साहब। सालो, एक तो हड हराम हो, ऊपर से ठूस ठूस के पेट देखो तुम अपने। चलो अब काम करो अपना अपना। चेक करता हूँ मैं आके। आज तो इनकी क्लास लेनी पड़ेगी, पता तो चले इनको मैनेजर होता क्या है। ये मिसाला टिक्कू पे तूने लगाया है? जी जी मैनेजर साहब, ये रेसिपी मेरी बनाई हुई है और मेरे हाथ के बनाए हुए टिक्के तो पूरे शहर में मशहूर है। बेकार है तेरी तरह। तू बेटा इस होटल का नाम डिबोर है। नमक डाल इसमें थोड़ा और। अच्छा मैनेजर साहब। खाम खा के साला सड़ियाँ निकाल रहा है। ये क्या चल रहा है? मैनेजर साहब, मैच चल रहा है। ये मैच भी देख रहा हूँ और साथ में अपना काम भी कर रहा हूँ। तुझे पता है बाबर आजम ने सारी जिंदगी इस हाथ से कैच नहीं पकड़ा। क्योंकि ये बायां हाथ है। नहीं, क्योंकि ये मेरा हाथ है। काम पे तवज्जो दे, काम पे। सॉस कम है इसमें, सॉस डाल। ये वाला सॉस कम है, ये वाला डाल। अब इस बुढ़ऊ पे अपना रोब डालता हूँ। बुढ़ऊ, सूप तो बिल्कुल ठीक है। रुक जाओ बेटा, मैं तुम्हें श्राप देती हूँ। अगर तूने वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो और साथ में जय महाकाली जरूर लिखें कमेंट में। फिर मालिक इस साशा के पास आकर रोब झाड़ना हूँ करके कटोरे में से रेसिपी पेस्ट करता है, लेकिन वह तो पोसे लगाने का पानी होता है। फिर सभी लोग देखकर हंसने लगते हैं। फिर यह मालिक यहाँ से चला जाता है और वह लोग वापस खाने जाते हैं, लेकिन थाली में से तो बिल्ली खा जाती है।